मम्मा, पापा को फोन मिलाओ, आज मैं रसगुल्ला खाऊंगा। मम्मा, आप पापा को फोन मिलाकर बोलो आपकी प्यारी बेटी गुड़िया समोसे खाएगी। बच्चों, आपको पता है ना, आपके पापा काम पर गए हुए हैं। ऐसे आप फरमाइशें कर करके अपने पापा को तंग मत करो। मम्मा, मैं रसगुल्ला ही खाऊंगा और मैं समोसा ही खाऊंगी और कुछ नहीं खाने वाली। दूसरी तरफ टुन्नू चिड़े को कालू सेठ ने अपने पास बुलाया हुआ था। अरे बताओ टुन्नू, पिछली बारिश में तुमने घोंसले की मरम्मत की, पैसा मुझसे लिया, और इस बार तुमने अपने बच्चों के पैदा होने पर पैसा लिया मुझसे। तुम्हारे बच्चे बड़े हो गए मगर मेरा पैसा नहीं दिया। ब्याज बढ़ रहा है, मुझे कर्जा जल्दी लौटा दो। मालिक, मैं चाहता हूँ, मेरे ऊपर बहुत सारा कर्जा है आपका और साथ में एहसान भी। मेरे पास जैसे ही पैसे आएंगे मैं आपको लौटा दूंगा। मैं कुछ नहीं जानता, ब्याज बढ़ रहा है, कल को ये मत कहना कि मैं ब्याज नहीं दे सकता। कालू सेठ, मैंने आपसे 10,000 उधार लिए हैं टोटल, अब कितना बन गया है? कालू कौवा हिसाब जोड़ता है। तुम्हारे पैसे 50,000 हो गए हैं। 50,000? मैं मर जाऊंगा, मैं इतना कर्जा भले कैसे दूंगा? टुन्नू चिड़े के ऊपर जैसे पत्थर बरस रहे हो। वो परेशानी में अपने घर वापस आ जाता है। क्या हुआ टुन्नू, आप परेशान से लग रहे हो? पापा, आप मेरा रसगुल्ला लाए क्या? और मेरा समोसा। मतलब पापा, आप कुछ नहीं लेकर आए? बच्चों की आंखों में आंसू आ रहे थे। अरे तुम लोगों की फरमाइशें पूरी कर करके मैं कर्जे में डूब गया हूँ। मैं कहाँ जाऊँ? मेरे ऊपर इतना कर्जा है कि मैं दाना भी नहीं खा सकता। टुन्नू, क्या हो गया है? अब छोटे बच्चों पर गुस्सा क्यों निकाल रहे हो? छोटे बच्चे जाकर मम्मा के घोंसले में बैठ जाते हैं। रात को सभी बिना खाना खाए ही सोए थे। जैसे तैसे रात गुजर गई थी। अगली सुबह रानो अपने पति को उठाती है। टुन्नू, टुन्नू उठ जाइए, आपके काम का समय है, जाकर काम कीजिए। टुन्नू उठ जाइए। रानो जैसे ही पंख लगाकर देखती है मगर उसके पति की तो सांस ही नहीं आ रही थी। टुन्नू, टुन्नू, आपकी सांस नहीं आ रही, आंखें खोलिए, आपको क्या हो गया है? अपनी माँ की रोने की आवाज से बच्चे बाहर खेलते हुए अंदर आ जाते हैं। मम्मा, मम्मा, पापा को क्या हुआ? पापा, पापा उठिए, आपको क्या हुआ? मगर टुन्नू की तो मौत हो चुकी थी। हे ईश्वर, एक तो हमारे ऊपर कर्जा था, हमारे ऊपर हमारे टुन्नू का साया भी चला गया। टुन्नू, मैं आपको बहुत याद करूंगी। अभी टुन्नू की मौत को कुछ ही दिन गुजरे थे कि एक दिन कालू कौवा अपनी पत्नी गोरी को साथ लेकर रानो चिड़िया के घर के बाहर आता है। अरे अरे रानो, दरवाजा खोलो, तुमसे जरूरी बात करने आया हूँ। क्या हुआ कालू सेठ, आप मुझे बुला लेते, आपने सहमत क्यों की? अरे तुमको बुलाते तो क्या तुम आ जाती? तुमने तो हमारा कर्जा देना है। आप तो अच्छे से जानते हैं अभी मेरी कमाई का कोई जरिया नहीं। टुन्नू की भी तो अभी अभी मौत हुई है, मैं काम करके आपको कर्जा दे दूंगी। रोनू, तुम कितनी आसानी से कह देती हो कि तुम कर्जा दे दोगी। तुम्हारा पति यही कहते कहते मर गया, तुम भी यही कहते कहते मर जाओगी और मैं तुम्हारे बच्चों को गुलाम बना के रखूंगा। ये सुनकर रानो की आंखों में आंसू आ जाते हैं। चाहे कुछ भी करो, हमें हमारा कर्जा वापस करो। गुड़िया बहन, आप सुन रही हो ना, मम्मा को वो सब कर्जा देने को बोल रहे हैं। हाँ कुक्कू भाई, मैं सुन रही हूँ। मैं अपनी गुल्लक तोड़ूंगी, गुल्लक से जितने भी पैसे होंगे मैं जाकर कालू सेठ को दूंगी। और मेरा भी तो गुल्लक है, हम वो तोड़कर अपने मम्मा पापा को कर्जा दे देते हैं। मैं कुछ दिनों तक आपके पास आऊंगी, आप मेरा इंतजार कीजिएगा, मैं जरूर आपका कर्जा वापस करूंगी। कुछ दिन और गुजर गए। कालू सेठ फिर से अपने खतरनाक दोस्त भूरे कौवे को लेकर सीधा रानो चिड़िया के घर पे आता है। अरे रे रानो, बाहर निकलो, मेरे सेठ का तुमने कर्जा देना है, मैं तुम्हें घर से बाहर निकाल दूंगा। मम्मा, मम्मा, बाहर मत जाओ, मुझे डर लग रहा है। मेरे बच्चों, मैं यही हूँ आपके पास, आप चिंता मत करो। रानो चिड़िया अपने दोनों बच्चों को पंखों में समेट लेती है। उसके बच्चे डर के मारे अपनी माँ को गौर से देख रहे थे। यार भूरे, ये चिड़िया कभी भी हमारी बात नहीं मानेगी, हमारा कर्जा नहीं देगी। कुल्हाड़ी उठाओ और इसके घर को तोड़ना शुरू कर दो। वो भूरा कौवा
ऐसे ही करता है। कुल्हाड़ी उठाकर चिड़िया का घर तोड़ना शुरू करता